हाय दोस्तों, तो ये हमारे घर बनने का काम चल रहा है। सभी लोग मिस्त्री काम कर रहे हैं। सुबह से उठकर इधर जुड़ाई हो गया है चारों तरफ। ये पीछे का रास्ता छोड़ दिया है ताकि रेती और गिट्टी को पीछे से लाया जा सके, क्योंकि ऊपर उठा देंगे तो फिर आने जाने में प्रॉब्लम होगा कर्मचारी को। इसलिए जगह खाली छोड़ दिए हैं ताकि आसानी से आया जाया जा सके। एक तरफ से जुड़ाई का काम चल रहा है। इधर रेती गिट्टी सब सामान को एक जगह रखा जा रहा है और बीच के रास्ते को खाली छोड़ दिया गया है ताकि आने जाने में कोई प्रॉब्लम ना हो।